अस्सलाम वालेकुम दोस्तों हर बंदे की ज़िंदगी में कुछ न कुछ ऐसी शख्सियत ज़रूर होती है जो कि उस बंदे को नापसंद होती है बगैर किसी वजह। अगर कोई बंदा कोई उसके लिए खिलाफ काम ना भी करता हो, लेकिन कुछ कुछ चेहरे, कुछ फेस ऐसे होते हैं जो बंदे को पसंद नहीं आते। बंदा कहता कि ये मेरे कभी मेरे सामने ना आए। नापसंदीदा शख्स से जान छुड़ाने का एक वजीफा आज बताने वाला हो। सूरह कहफ की आयत नंबर 43। सूरह कहफ की आयत नंबर 45। जहां आप होंगे, अगर आपने ये अमल कर लिया, और वो मर्द हो या औरत, वो वहां नहीं रहेगा, वहां से जाने में ही उसकी आफियत होगी। आयत मैं आपको बताने वाला हूं, बल्कि बता चुका हूं आपको। सूरह कहफ की आयत नंबर 45 है। इसको आप पढ़ेंगे इंशाल्लाह वो बंदा अब वहां से गायब हो जाएगा। नापसंदीदा शख्स को देखकर आपने इस आयत मुबारका को 11 मरतबा पढ़ना है। 11 मरतबा पढ़ के तसव्वुर में उसकी तरफ कूद मार देनी है। इंशाल्लाह वो बंदा जिस महफिल में भी बैठा है, अगर आप उस महफिल में मौजूद हैं तो वो उस महफिल से चला जाएगा। उस महफिल में फिर वो नहीं बैठ पाएगा। ये आप करके देखिए, आजमा के देखिए, बहुत जोर असर अमल है।